खांसी एक आम समस्या है। आमतौर पर जिंदगी में हमें इसका सामना कई बार करना पड़ता है, मगर कोविड-19 के माहौल में खांसी की समस्या चिंता व डर की स्थिति बना देती है। लेकिन खांसी एक आम बीमारी है जिसके बारे में जागरूकता होना जरूरी है। आइए इसके बारे में विस्तार से जानते हैं। खांसी की समस्या क्या है? खांसी एक रिएक्शन है जो हमारा शरीर श्वसन मार्ग या फेफड़ों में किसी इन्फेक्शन या बाहरी तत्व के आने से देता है। हमारा शरीर फेफड़ों से तेज हवा का धक्का बाहर निकालता है ताकि श्वसन मार्ग या फेफड़ों में फंसा हुआ कोई कण, सूक्ष्म जीव, रोगाणु आदि मुंह के रास्ते बाहर निकल जाए। किसी आम इन्फेक्शन के कारण 2 से 3 हफ्ते तक खांसी की समस्या रह सकती है। खांसी के प्रकार कितने होते हैं? खांसी के निम्नलिखित प्रकार हो सकते हैं, जैसे एक्यूट खांसी। यह खांसी 2 से 3 हफ्ते तक रह सकती है और अपने आप ठीक हो जाती है। सब एक्यूट खांसी, इसका समय 3 से 8 हफ्तों तक का हो सकता है। क्रोनिक खांसी, क्रोनिक खांसी 8 हफ्तों से ज़्यादा हो सकती है और यह किसी गंभीर बीमारी का संकेत हो सकती है। अन्य प्रकार में सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, काली खांसी जिसे कुकुर खांसी भी कहते हैं, नॉक्टर्नल खांसी, रात में होने वाली खांसी शामिल है। खांसी के लक्षण, खांसी खुद एक लक्षण की तरह है, मगर इसके साथ आपको कुछ और लक्षण भी दिख सकते हैं, जैसे गले में खराश, बुखार, ठंड लगना, सांस की नली में सूजन, गले में दर्द, छाती में दर्द, नाक का बहना, बदन दर्द, सिर दर्द, उल्टी, साइनस इन्फेक्शन आदि। खांसी के गंभीर लक्षण, अगर आपको खांसी के साथ ये लक्षण दिखाई दे तो आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। यह फेफड़ों के कैंसर या फेफड़ों की गंभीर बीमारी का संकेत हो सकती है। इनमें भूख कम लगना, वजन घटना, खाना या पानी निगलने में दिक्कत होना, बलगम के साथ खून आना, अत्यधिक थकान महसूस होना आदि। खांसी किन कारणों से हो सकती है? खांसी के कारण उसके प्रकार पर निर्भर कर सकते हैं, जैसे सूखी या ड्राई कफ। इस प्रकार की खांसी के पीछे सांस मार्ग या फेफड़ों में बैक्टीरियल व वायरल इन्फेक्शन, सर्दी, फ्लू, अस्थमा, एलर्जी, धूल मिट्टी, साइनसाइटिस, लैरिंगाइटिस आदि कारण हो सकते हैं। बलगम वाली खांसी, इसके पीछे फ्लू, निमोनिया, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, ठंड लगने जैसी समस्या कारण हो सकती है। खांसी की जांच, खांसी के पीछे का कारण पता लगाने के लिए डॉक्टर आपके लक्षणों के आधार पर चेस्ट एक्सरे, सीटी स्कैन या बलगम के नमूने की जांच आदि करवाने के लिए कह सकता है। खांसी का इलाज, आम खांसी के लिए किसी तरह का इलाज करने की जरूरत नहीं होती और वह अपने आप ठीक हो जाती है। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो डॉक्टर एंटीबैक्टीरियल या एंटीवायरल दवाई चला सकता है। खांसी से बचाव व घरेलू उपचार, खांसी से बचाव या घरेलू उपचार करने के लिए निम्नलिखित कदम उठाए जा सकते हैं। खांसते छींकते समय मुंह व नाक को ढककर रखें, मास्क का उपयोग करें, ठंडी चीजें न खाएं, धूल मिट्टी वाली जगह या बदलते मौसम में सावधानी बरतें, स्मोकिंग न करें, इम्यूनिटी बढ़ाने वाली चीजें खाएं। खांसी का घरेलू इलाज करने के लिए शहद और अदरक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा दालचीनी और काली मिर्च से बनी चाय का सेवन खांसी में काफ़ी आराम देता है। तो दोस्तों, इस तरह की और हेल्थ से संबंधित वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।